अब ये तुम्हारा तीसरा टास्क है, तुम्हें इन ईंटों को एक ही बारी में तोड़ना है। अरे मैं ऐसा कैसे कर सकता हूँ? ये मेरी प्रॉब्लम नहीं है। चलो भाई देखो अब मैं क्या करता हूँ। अरे लगता है भाई को जरूरत है। कैसे तोड़ूं? अरे यार ये दोनों कहाँ रह गए? अरे भाई हम आ गए। अच्छा अभी तोड़ता हूँ, वो देखो आसमान। टाइम वेस्ट मत करो, जल्दी तोड़ो। अच्छा ठीक है मैं अभी तोड़ता हूँ इसे। अब तू देखियो मैं एक ही हाथ मार के इसे तोड़ दूंगा। जय ब्रूस ली। देखा मेरी ताकत का कमाल। ये कैसे टास्क कंप्लीट कर गया?